पप्पू भाई नमस्कार मिलने पर नमस्कार। नमस्कार। कौन झमेला कौन है से असुविधा कौन है ये जो झमेलाटा है कौन है कहीं झमेला मुँह कर आ मुहटा कहीं सुखई मत लगे किए तो मुँह दे दी चार कौन कर सब पशु पक्षी स्वर कर ए हे मो भाई यहीटा दरकार तो कल बड़ कुकुर हाँ केमिति भुकुची चमत्कार कुकुड़ा ये जो माने এটা जस्ट मर्डर टाइमटा मर्डर टाइम बिफोर किलिंग हाँ छाड़ এই সাউন্ডটা তো আউথর কল ছাড় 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 বতি ছাড় ছাড় এইটা হ্যাঁ তারপরে কো बिल्ली হ্যাঁ এটা বিলেই মানে রোমান্টিক সিনটা এটা হ্যাঁ बिल्ली माने कौन तापरे माड़ गोल হ্যাঁ एवं स्कूल ले कर छुआ डरू ना आओ आओ तापर मांकड़ जो दंता मांकड़ दुईटा रागी के माड़ गोल तापरे बाछुरी अब बहुत भद्र लोग देखा अपन सेम नुहन जो आचार्य बाबू एटा कई कंक उड़ा छुआ बाछी उड़ा बग हाँ तापरे ढाउक ये जो गड़े पोखर रे था कि जो तापरे कपत सकाळु सकाळु कोयली बसंत रे कोयली जो हाँ हाँ शब्द करे हाँ सकाल सकाल सब हाँ हाँ तापरे पारा भाड़ी रे थाई पाराटा घुमुरुची कौला छुआ कांदुची बढ़िया बढ़िया सारे कौटी घर आपणकर कहले केन्द्रापड़ा जिला अलपुआ ग्राम बढ़िया बढ़िया कथा यही कथा ही आम खोजुचु केमी लगे आगे मिलने तुम कहले बहुत बढ़िया लगिला मु अनेची ताको तंटी को इते कर्कश स्वर बाहर करछ इते मधुर स्वर भी केते बाहर मिमिक्री रे हमर भी आछछन्ती बहुत किंतु तमे सबुठारु बदे भलो मते लागिला हां मु भी जति के एपिसोड देखिची गां खड़ार मु एमिति देखि नथिली हो धन्यवाद हाँ मोर प्रतिभा देखिबो सारा ओडिशा।